आयुष आज मम्मी घर पे नहीं है तो आज खाना मैं बनाऊं? आपको बनाने आता है? हाँ, मैंने मम्मी को बनाते हुए देखा है। तो चलो बनाओ। पहले हम लोग गैस चालू करेंगे, फिर कुकर रखने का, फिर कुकर में तेल डालने का, फिर हम लोग सौंफ डालेंगे, फिर हम लोग हरा मसाला डालेंगे, फिर हम लोग चाय पत्ती डालेंगे। अरे भैया मम्मी तो चाय पत्ती नहीं डालती हैं। तभी तो मम्मी के खाने में स्वाद नहीं आता। फिर हम लोग ये झाड़ की पत्ती डालेंगे और फिर हम लोग पानी डालेंगे। उसके बाद आलू डालेंगे। अरे भैया खड़ा आलू क्यों डाल रहे हो? पागल, मैं प्रोफेशनल खाना बना रहा हूँ। फिर हम लोग कांदा डालेंगे। अरे भैया छिलके के साथ कांदा कौन डालता है? पागल, असली स्वाद छिलके में तो रहता है। फिर हम लोग इसको 8-10 सीटी लगने के लिए छोड़ देंगे। पक गया होगा ना आयुष? चलो देखते हैं। ये खुल क्यों नहीं रहा है? भैया जोर से खींचो।